बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स, कैसे हैं आप। आज की इस वीडियो में हम बात करते हैं चार्जर की। जो आपको स्क्रीन पर नज़र आ रहा है, ये हमारे पास एक चार्जर पड़ा हुआ है। जेमन कंपनी का चार्जर है, मॉडल G90 है। ये ऑटो आईडी कंपेटेबल विद मल्टीपल मॉडल हाई पावर फास्ट चार्ज है। इस चार्जर के एम्पेयर 3.8 एम्पेयर हैं। फास्ट चार्जर है। इस चार्जर की 3 USB पोर्ट हैं। आप 3 मोबाइल लगा के इस चार्जर पे चार्ज कर सकते हैं। इसके साथ केबल भी है। ये अडाप्टर प्लस केबल है। फास्ट चार्जर है, बहुत ही अच्छी क्वालिटी में है। 1 मिनट में 1% मोबाइल को चार्ज करेगा। अवर करंट प्रोटेक्शन है, शॉर्ट सर्किट प्रोटेक्शन है, अवर हीट प्रोटेक्शन है। बहुत ही अच्छी क्वालिटी में है। इसकी लुक भी बहुत प्यारी है, ये देखें, बहुत प्यारा है, डिसेंट सा है। ये आपको स्क्रीन पे नज़र आ रहा है। और ये केबल है। केबल की लेंथ तकरीबन 1 मीटर है। फ्लेक्सिबल वायर है, बहुत ही अच्छी क्वालिटी में है। केबल भी फास्ट केबल है, फास्ट चार्जिंग केबल है, बहुत अच्छी क्वालिटी में है। अडाप्टर प्लस केबल बहुत ही मुनासिब कीमत में आपको मिलेगी।